रुख जिंदगी ने मोड़ लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा। रुख जिंदगी ने मोड़ लिया कैसा, हमने सोचा नहीं था कभी ऐसा। आता नहीं यकीन क्या से क्या हो गया, किस तरह मैं तुमसे बेवफा हो गया। कहाँ हो तुम? मैं तो घर पर हूँ। मुझे तुमसे कुछ बहुत जरूरी बात करनी है। मुझे भी तुम्हें कुछ कहना है। मुझे अभी मिलो। हाँ। I love them। तुम भी कुछ बताने वाले थे ना मुझे? हाँ, मैंने यही